जय श्री कृष्णा। पर्यावरण संरक्षण गतिविधि महानगर पर्यावरण प्रेमी परिवार उज्जैन वसुंधरा हरियाली महोत्सव समिति उज्जैन की ओर से ये आपके लिए एक नया सुझाव है कि इस तरह की जो ट्रे देख रहे हैं आप, ये कई बार अपन सफ़र में भोजन ले जाते हैं या पैकिंग में भोजन बुलवाते हैं। ये मक्के के दाने का बना हुआ बॉक्स है और ये जो है पत्ते की बनी हुई दोने और इसी पत्ते की पत्तल भी बाज़ार में मिलती है। अभी तो फ़िलहाल ये कुछ महंगी है और जब इनका चलन बढ़ जाएगा तो ये अपने आप सस्ती हो जाएंगी। इसलिए अधिक से अधिक इनका उपयोग करें और पर्यावरण को संरक्षित करें। जब भी कोई कार्यक्रम रहे तो इस तरह के साधन बुलाएं जिससे कि पर्यावरण दूषित ना हो। जय हिंद, जय भारत।